प्रेग्नेंट माँ को बार बार सर्दी जुकाम हो रही है तो यह एक वार्निंग साइन है कि इम्यूनिटी वीक हो रही है। यस, सो यू हर्ड राइट। ऐसे टाइम पर किसी भी प्रेग्नेंट लेडी को सर्दी जुकाम ज्यादा हो रहा है तो ये आपके लिए एक वार्निंग साइन है। ऐसे टाइम पर हर्ब्स और देसी काढ़ा अवॉइड करें। यू कैन ऑल्सो अवॉइड रेफ्रिजरेटेड कोल्ड फूड्स। इंस्टेड ऑफ डूइंग ऑल दिस, हैव विटामिन सी रिच फूड ऑल्सो। अगर सर्दी और जुकाम के साथ आपको फीवर भी है तो सेल्फ मेडिकेशन बिल्कुल अवॉइड करें और तुरंत डॉक्टर को कंसल्ट करें। इम्यूनिटी बूस्टिंग सुपर फूड के लिए प्लीज कमेंट डाउन।